بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وأهل بيته وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا صدق اللہ العظیم. اسلام کا بنیادی عقیدہ توحید ہے اور توحید کی جو ضد ہے وہ شرک ہے. توحید کے معنی ہے اللہ تعالیٰ کو ذات و صفات میں اکیلا تسلیم کرنا جس کا کوئی ہمسر اور کوئی برابر نہ ہو. اور شرک کے معنی ہے اللہ تعالیٰ کو بجائے یکتا و یگانہ تسلیم کرنے کے اس کے ساتھ اس کی ذات میں یا اس کی صفات میں یا اس کی قدرتوں میں کسی اور کو شریک و سہیم سمجھنا, دونوں ایک دوسرے کے بالکل مخالف ہیں. شرک جہاں ہوگا توحید وہاں نہیں ہوگی, جہاں توحید ہوگی وہاں شرک کا شائبہ بھی نہیں ہوگا. دونوں میں بونے بعید ہے, مشرق مغرب کا فاصلہ ہے جس کو ہم زمین آسمان کا فرق کہتے ہیں. کہاں زمین کہاں آسمان, درمیان میں اتنا بڑا فرق ہے کہ دونوں کے ملنے کا کوئی امکان ہی نہیں. ایسے ہی توحید و شرک ایک دوسرے کے منافی ہیں, ایک دوسرے کے مخالف ہیں اور ایک دوسرے سے بہت دور ہیں. ان کا آپس میں رابطہ ہو جائے ایسی کوئی صورت ممکن ہی نہیں ہے. اس لیے جو مشرک ہوگا وہ موحد نہیں ہوگا اور جو موحد ہوگا وہ مشرک نہیں ہو سکتا. اس کا مطلب یہ ہے کہ جس کو موحد بننا ہے اسے توحید بھی سمجھنا ہے شرک بھی سمجھنا ہے. اگر وہ توحید کو سمجھے گا اور شرک کو نہیں سمجھے گا تو اس بات کا اندیشہ ہے کہ بعض اقوال بعض اعمال ایسے بھی کرے گا جو حقیقت میں شرک ہوں گے اور وہ اس کو توحید کے خلاف نہیں سمجھے گا. جیسے مسلمانوں کے اندر سماجی اعتبار سے بھی اور اعتقادی اعتبار سے بھی بعض جگہوں پر بہت سی ایسی باتیں ہیں, بہت سے ایسے کام ہیں جو حقیقت میں شرک ہیں لیکن وہ اس کو شرک نہیں سمجھتے. لاعلمی کی وجہ سے, توحید کی حقیقت نہ جاننے کی وجہ سے. جیسے دیہی علاقوں میں بالخصوص آندھرا پردیش کے علاقوں میں, رائل سیما کے علاقوں میں مسلمانوں کے سماج میں بہت سی شرکیات موجود ہیں اور وہ ان شرکیات کو لا علمی کی وجہ سے شرک میں سمجھتے ہی نہیں. ان کا خیال یہ ہے کہ وہ سچے پکے مسلمان ہیں اور ان کے اسلام کو کوئی چیز بھی نقصان نہیں پہنچا سکتا. وہ اپنے کو موحد سمجھتے ہیں کیونکہ اللہ کو ایک ہی مانتے ہیں.
हमारा अल्लाह एक है, हम एक खुदा के मानने वाले हैं, यही दावा है उनका। लेकिन तौहीद की हकीकत का इल्म न होने की वजह से और शिर्क की हकीकत का इल्म न होने की वजह से, बावजूद अपने को मुस्लिम और मुवहिद कहने के, बहुत सी शिर्कियात के अंदर मुब्तला होते हैं। और वो ये समझते हैं कि इससे अल्लाह की तौहीद को कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा। वजह क्या है? तो वजह यही है कि वो ना तौहीद जानते हैं ना शिर्क जानते हैं, बस मजमूई तौर पर उनको ये मालूम है कि मुसलमान अल्लाह को एक मानता है, बस ये जानते हैं मजमूई तौर पर। चूंकि हम भी मुसलमान हैं तो अल्लाह को एक समझते हैं, लेकिन ये उन्हें नहीं पता है कि तौहीद के इकरार के बावजूद अगर शिर्क का इर्तिकाब होगा तो तौहीद नाकिस हो जाएगी, नाकिस हो जाएगी, फासिद हो जाएगी, यानी बाकी नहीं रहेगी तौहीद। तौहीद का इकरार करके उसको बाकी रखना, किन किन चीज़ों से तौहीद मुतासिर हो जाती है उन्हें मालूम रहना चाहिए। तौहीद शिर्क से मुतासिर हो जाती है, शिर्किया अक्वाल से, शिर्किया अफ़ाल से मुतासिर हो जाती। बहुत से अवामुन्नास शिर्क की बातें बिला तकल्लुफ़ बोलते रहते हैं, शिर्क के काम करते रहते हैं। कितने ही मुसलमान हैं जिन लोगों के घरों पर नज़र आता है कि दरवाज़े के दो जानिब में, एक जानिब में मक्का मदीना की प्रिंट वाले टाइल लगे हुए और एक जानिब में किसी मंदिर, किसी देवी देवता की टाइल लगी हुई है, इसके होते हुए ये कैसे कायम है और इसके होते हुए ये कैसे कायम है? गोया अपने को मुसलमान कहता है और एक हाथ में तौहीद है, एक हाथ में शिर्क है, और दोनों को लेकर अपने को मुसलमान समझता है। बाज़ घरानों के अंदर अब भी मूर्तियां रखी हुई हैं, और अगरचे के मूर्ति पूजा करने को शिर्क कहते हैं, लेकिन उसको हटाने को अपने लिए नुकसानदेह समझते हैं। और जहन में ये बैठा हुआ है कि अगर हमने इसको नाराज़ कर दिया तो ये मूर्ति हमें कहीं का नहीं रखेगी, खफा हो जाएगी। यही तो मुशरिक समझता है और यही मुवहिद भी समझता है। एक साहब मिले, कहने लगे कि मैं बकर कसाब हूँ, गोश्त का कारोबार है मेरा और बरसहा बरस से यही मेरा कारोबार है। हर इतवार को काफ़ी बड़ी मकदार में बकरे कटते हैं, गोश्त बिकता है, खूब पैसा मिलता है मुझे, क्योंकि बाज़ इलाक़े हैं जहाँ इतवार के दिन ही लोग छुट्टी उट्टी की वजह से अपने घरों में गोश्त खाने का एहतमाम करते, अक्सर सब्ज़ी खाते, इसलिए बहुत ज़्यादा सेल होता है और बहुत बड़ी आमदनी मेरे वही चार दिन है महीने के जिसमें मैं कमाता हूँ। बचत कभी 70,000, कभी 80,000, कभी 1,00,000 रुपए की मुझे मनफात होती है इतवार के दिन। अब बरसों से मेरा मामूल ये है कि मैं एक इतवार की आमदनी तिरुपति की मंदिर को दे देता हूँ। अब घर की हर दीवार पर मूर्तियाँ लगी हुई हैं, मुसलमान बीवी मुसलमान, बच्चे भी मुसलमान, सब अपने को मुसलमान कहते हैं,
लेकिन अकीदत का ये हाल है किसी मूर्ति से, देवी से, देवता से कि अपने चार दिन की आमदनी में से एक आमदनी पूरी उसको दान कर देते हैं ताकि खैर रहे, बरकत रहे। बाद में किसी तरह उनको पता चला और किसी के समझाने से समझ में आ गया कि भाई ये तो तौहीद और शिर्क का जोड़ कैसे हो रहा है, वो शिर्क है या तौहीद है। हम तो कहते हैं अल्लाह का गैर कुछ भी नहीं कर सकता, अल्लाह के जितने गैर हैं और सब अल्लाह का गैर है, जो कुछ मौजूद है सब गैरुल्लाह हैं। जब सब गैरुल्लाह हैं तो वो अल्लाह के पैदा किए हुए हैं, जब पैदा किए हुए हैं तो पैदा करने वाले की कुव्वत और ताकत में शिरकत कैसे हो सकती, उसमें वो शरीक नहीं हो सकते। इसलिए ये मैं जो कर रहा हूँ गलत कर रहा हूँ। एक दिन अल्लाह की तौफीक हुई, अल्लाह के बंदों ने समझाया, समझ में आ गई उनके बात। जब समझ में आ गई तो उन्होंने तय कर लिया कि मुझे नहीं देना है, शिर्क के कामों में मदद मुझे नहीं करना है, ये उन्होंने तय कर लिया। और घर के अंदर जो मूर्तियां लगी हुई थी गैरुल्लाह की, वो सारी मूर्तियां घर में से उन्होंने निकाल दी। कभी इंसान को जब बात समझ में आती है तो उसका हौसला और उसकी हिम्मत भी पैदा हो जाती है उसके अंदर, सब निकाल दी उसमें से। लेकिन अल्लाह का करना यह हुआ कि जब से उन्होंने ये बंद कर दिया और घर में ये सब सफाई कर दी, जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फतह मक्का के बाद काबतुल्ला में दाखिल होकर हर मूर्ति को खारिज कर दिया, निकाल दिया और गुस्ल काबा का अहतमाम फरमाया, हर कोने में अजान कहलवाई हुजूर अलैहिस्सलाम ने, ताकि शिर्क के असरात ख़त्म हो जाएं जो बरसों से चल रहे थे। ऐसे ही उन्होंने भी सब साफ सुथरा कर लिया अपना मामला। मगर हुआ यह कि उनकी बच्ची जवान, उस पर पोलियो का अटैक हुआ जिससे उसके पैर मुड़ गए, और ऐन जवानी में शादी से पहले ऐसी ऐबदार हो गई कि बड़ी मुसीबत सामने आ गई, फंस गए, अल्लाह की आजमाइश में आ गए। तो बीवी जिसने तौबा की थी वो मुकर गई, अब फिर से उन्हीं अकीदों में चली गई। अब फिर से लाकर उसने सब सारे घर को संवार दिया मूर्तियों से और कहा कि ये सब जो है लॉर्ड वेंकटेश्वर की नाराज़गी के असरात हैं जो हमारे घर पे आ गई, मुसीबतें आ गई। ये उसका ख्याल हो गया। इनको तो खैर फिर भी अल्लाह ने हिम्मत दी, मर्द आदमी हैं, बाहर रहते, मस्जिद जाते हैं, उलमा से मिलते हैं, दीन की बातें कान में पड़ती रहती हैं, तौहीद की बातें सुनते रहते हैं, तो ये तो मुजमहिल नहीं हुए और इत्मीनान रखा कि ये अल्लाह की आजमाइश है, इस आजमाइश से गुजरेंगे मगर शिर्क नहीं करेंगे, ये उन्होंने तय कर लिया। अब मियां बीवी में ना इत्तेफाकी भी हो गई। तो बता रहे थे वो कि मेरा कमरा अलग कर दिया गया है घर में, कि भाई तुम्हारी तौहीद के साथ तुम उधर रहो, बस घर में नहीं रहो, अलग रूम। अब बीवी खाना बनाती है तो प्लेट में डाल कर रूम में भी दाखिल नहीं होती, बाहर से रख देती है बस। अब वो खा के बर्तन वहाँ रख देना कि अपना कारोबार करना है, और जो भी अखराजात हैं वो घर में देते रहना है बस। ये एक मिसाल है जो एक शख्स ने खुद बयान की अपने घर की, और ऐसी खुदा जाने कितनी मिसालें हैं कि अपने को मुसलमान कह के भी शिर्कियात के अंदर लोग मुब्तला हैं।
बहुत सी चीज़ें पता नहीं है कि उनको कि ये भी शिर्क है। हैदराबाद में भी रिवाज था, रफ्ता रफ्ता बहुत कम हो गया, वरना ये था कि लोग अगर कोई बीमार होता, सीरियस हो जाता, तो एक जान को आज़ाद करना ज़रूरी समझते थे। भीड़ लगी रहती थी चौक में, परिंदे खरीदना और हवा में छोड़ देना एक जान को आज़ाद करना ज़रूरी समझते थे। इसका तौहीद से क्या ताल्लुक है? बहुत से लोग जान बचाने के लिए जान देने को ज़रूरी समझते। मुसलमानों में जो सदक़े का तसव्वुर है अब तो आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो रहा है, लेकिन चंद बरस पहले तक तो जब भी सदक़ा कहा जाए तो उनके जहन में किसी जान को क़ुरबान करना था। लफ्ज़ सदक़ा ही जान क़ुरबान करने के माना में हो गया था, और उसको कि किसी को कपड़े बना दिए जाएं, किसी को खाना खिला दिया जाए, किसी की फ़ीस भर दी जाए, किसी का इलाज करा दिया जाए, इसको सदका नहीं समझते थे लोग। सदका ये समझते थे कि जान दी जाए, और मुशरिकों में यह तसव्वुर है कि जब भगवान किसी की जान लेने पर आ जाता है तो कोई जान लिए बगैर राजी नहीं होता, इसलिए दूसरे की जान देकर अपने की जान बचाई जाए। इसी तसव्वुर से वो मरीज का सदक़े के तौर पर किसी बकरे को कुर्बान कर देते हैं, गरीब हैं तो कोई और परिंदा जानवर वगैरह कुर्बान कर देते हैं। एक जानदार की जान देकर खुदा को मनाया जाए कि वो हमारे आदमी की जान न ले, मेरे बच्चे की जान न ले, मेरे बाप की जान न ले, क्योंकि वो जान लेने पे तुल गया है। एक जान दे को ही खुश किया जा सकता है। इसका तौहीद से क्या ताल्लुक है? ये सरासर मुशरिकाना ख्याल है, लेकिन है मुसलमानों के अंदर, अब भी हैं। बहुत से लोग जानवर खरीद के लाते हैं, हत्ता के देखा गया कि दवा खाने में भी ले जा करके वो मरीज का तवाफ करा के निकाल के ला के सदका कर दे। बाज़ लोग उस जानवर को हल्दी वल्दी लगा करके सदका करते हैं। कम से कम मरीज का हाथ तो लगवाते हैं उसको, ताकि ये इसकी जान का इवज होकर अल्लाह इसकी जान बख्श दे, इसकी जान छोड़ दे। ये मुसलमानों में भी रिवाज रहा है। अभी तो अल्हम्दुलिल्लाह दीनी शुऊर आज से 30-40 साल पहले के मुकाबले में बढ़ा है। अमली खराबियां तो बहुत आई हैं, लेकिन शुऊर में इजाफा हुआ है। इस वजह से बहुत सारे लोग अब ऐसी हरकत नहीं करते, वरना पहले बहुत ज़रूरी समझा जाता, बड़े एहतमाम से ये हरकतें की जाती थीं जिसका ताल्लुक तौहीद से कुछ भी नहीं। इसी तरह आज भी मैं आंध्र प्रदेश के एक इलाके से गुज़र रहा था, रायलसीमा से गुज़र रहा था, हाईवे पर एक मदरसा था, अक्सर जाते रुकते थे हम वहाँ पर, अब भी मुलाकात है रुकते हैं, बिल्कुल हाईवे पर था, ट्रक गाड़ियाँ वगैरह। तो एक दिन नया ट्रक खड़ा हुआ था, उस नए ट्रक के सामने शामियाना लगा हुआ था और मदरसे के तलबा की दावत हो रही। मैं रुका तो साहब कहने लगे कि आप अच्छे वक्त आए, आप भी खा लीजिए खाना, दावत है आज मदरसे में। तो पहले तो मैं तैयार भी हो गया, लेकिन फिर मुझे ख्याल आया कि काहे की दावत है। तो उन्होंने कहा वो हमारे एक दोस्त हैं, गाड़ी खरीदे हैं, ट्रक खरीदे हैं, तो शुक्राने में बच्चों को खिलाना चाहते। तो मैंने पूछा कि भाई
गोश खरीद के लाए हैं या जानवर ज़िबा किया है? तो कहा जानवर ज़िबा किया। कहाँ किया है? वो बिल्कुल फिर वहाँ नज़र आ गया कि ट्रक के सामने जानवर ज़िबा किया है और ट्रक पर भी खून की छींटे उड़ाए गए हैं, डाले गए हैं। अब वही गोश से जो खालिस हराम गोश है, जिसका मसरफ दफन कर देने के अलावा कुछ नहीं, अपने शिर्क से तौबा करना और उस बकरे को दफन कर देना, कुछ भी इस्तेमाल नहीं कर सकते उसमें, सब सरासर शिर्क है, अल्लाह के गज़ब का सबब है। और वो ट्रक में बरकत के लिए किया जा रहा है, हादसात से हिफाजत के लिए किया जा रहा है, ये गैरुल्लाह की खुशनुदी है, ये अल्लाह की खुशनुदी है। लाजमी समझते हैं, ज़रूरी समझ रहे हैं। रोका गया, मना किया गया, मसला बता करके, समझा करके वो दावत ही बर्खास्त की। अब वो साहब भी बेचारे सीधे साधे आदमी थे, उनसे कहा गया कि ये जो आपने किया है ये शिर्क है, मस्जिद में जाओ, तौबा करो, तजदीद ईमान करो कि कलमा सही करो अपना, ये सब गलत काम है जो आप कर रहे हैं। ये मुशरिकों के तरीक़े हैं जो मुसलमानों में भी चलते हैं, उनके अकायद हैं ये कि भाई एक जान देकर भगवान को राज़ी करो, नहीं तो वो राज़ी होने वाला नहीं। इसके लिए जान देना शिर्क है। अल्लाह ने मखलूक को पैदा किया है, इस्लाम का तसव्वुर ये है कि जानवरों का खालिक और मालिक अल्लाह ताला है। अगर अल्लाह इजाज़त दे तब तो उसके माल को हम कुर्बान कर सकते हैं, जैसे वो बताए वैसे ही कर सकते हैं, और अगर नहीं तो नहीं। मौलाना मनाज़िर अहसन गीलानी रहिमहुल्लाह ने एक किताब लिखी थी हैदराबाद में, उस्मानिया यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर थे, बहुत काबिल आलिम भी थे, मुअर्रिख थे। उन्होंने एक किताब लिखी थी आज से 100 बरस पहले, 1000 साल पहले के नाम से, 1000 साल पहले किताब का नाम है, यानी यूँ समझिए आज से 1100 बरस पहले के हिंदुस्तान और चाइना की तहजीब पर एक किताब लिखी हुई। उसमें जानवरों को कुर्बान करने की तहजीबें भी लिखी, हिंदुस्तान में जानवर कैसे कुर्बान, जानवर की कुर्बानी देखो खाने के वास्ते हर ज़माने में हर कौम करती रही है, वो उसका इनकार सिर्फ सियासत है और कुछ नहीं। हर मज़हब की किताब में जानवर की कुर्बानी और जानवर का खाना मौजूद है, हर कौम की तहजीब में मौजूद। तो उन्होंने तमाम अकवाम के जानवर ज़िबह करने के तरीक़े तारीख़ से लिखे, चाइना वाले जानवर को कैसे ज़िबह करते हो, कौन किस तरह करता, हिंदुस्तान में कैसे ज़िबह होता था, फ़लाँ कौम में इस्लाम आने से पहले पहले तक लोग किस किस तरीक़े से ज़िबह करते थे। कोई पत्थर से शहरक काट देता था, कोई सर फोड़ के कुर्बान कर देता था उसको, कोई ज़िंदा जानवर को खड़ा करके बांध कर ज़िंदा जानवर में से कलेजा निकाल करके उसको कुर्बान करता था। मुख्तलिफ़ तरीक़े जो तारीख़ से उन्होंने बताए कि कौमों के यहाँ जानवर ज़िबह करने के ऐसे कैसे कैसे तरीक़े थे। उसमें एक तरीक़ा इस्लाम लाया, इस्लाम ने कहा कि भाई ऐसा नहीं करते, बल्कि बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर कहकर उसकी शहरक काट दे, तीनों रगें उसकी कट जाएं और अल्लाह का नाम लेने के बाद काटी जाए, नहीं तो हम भी मुर्दार कहते हैं उसको। मुसलमान काटा है तो चूंकि वो अल्लाह ही को मानता है और अल्लाह ही के लिए कर रहा है, अगर उसकी नीयत अल्लाह के गैर की नहीं है तो गैर की नीयत न होना भी काफ़ी है, अब बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर कहना भी ज़रूरी है जानवर को ज़िबह करते वक्त। अल्लाह का नाम लो, कोई सा नाम लो अल्लाह का, लेकिन अल्लाह का नाम लेकर ज़िबह करो उसे। तो यहाँ ये नुक्ते की बात बयान फरमाई कि जानवर भी एक मखलूक है,
उसका जीने का हक वो रखता है। जैसे किसी भी इंसान की जान नाहक नहीं तलफ की जा सकती, किसी भी जानवर की जान नाहक तलफ नहीं की जा सकती। जिन जानवरों को अल्लाह ने बंदों की गिज़ा बनाया है, उन्हें अल्लाह ने इजाज़त दी है कि मेरे इस मखलूक को, मेरी इस मखलूक को आप अपनी गिज़ा बना सकते हो, मेरी तरफ से इजाज़त है, अल्लाह ने इजाज़त दी है। लेकिन किसी भी तरीके से कुर्बान करेंगे तो वो मुर्दार हो जाएगा। अल्लाह का नाम लेकर कुर्बान करेंगे तो वो मुर्दार नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? कि अल्लाह ने जानवरों को भी शुऊर दिया है, वो किसकी मखलूक हैं उनको मालूम है, उनका मालिक कौन है उनको मालूम है। अगर उनके मालिक के अलावा के लिए कुर्बान किया जाता है तो वो मज़लूमन कुर्बान हो जाते हैं, और जब उनके मालिक के लिए कुर्बान किया जाता है वो अपने दिल की खुशी से कुर्बान हो जाते हैं, वो जान दे देते हैं खुशी से जब अल्लाह का नाम लिया जाता है उनको ज़बह करने के लिए। इसी वजह से वो हलाल होता है, उसके तमाम आज़ा व जवार चंद छोड़ कर बाकी सब हलाल हो जाते हैं, अल्लाह की तरफ से हलाल हो जाते हैं, नहीं तो फिर हराम हो जाता है। लोग घर बनाते हैं और घरों के अंदर दाखिल होने से पहले, उतरने से पहले, आने से पहले या आ जाने के बाद जानवर ज़िबह करने को ज़रूरी समझते हैं। बहुत से लोग गेट में लाकर ज़िबह करते हैं। ये सब किसको भेंट चढ़ा रहे हैं? ये गैरुल्लाह को भेंट चढ़ा रहे हैं। ऐसे जानवरों का गोश्त इस्तेमाल करना मुसलमानों के लिए दुरुस्त भी नहीं। अब हमें पता ही नहीं है कि भाई उन्होंने दावत दी है तो क्या क्या किया है, कैसे गोश्त लाए बनाया है, हमें नहीं मालूम। बस दावत है, जा रहे हैं, शरीक हो रहे हैं, खा ले रहे हैं, तहकीक कोई नहीं करता। हदीस में आता है कि आहदरत अलैहिस्सलाम को कोई खजूर भी ला के देता तो पूछते थे कि कहाँ से लाए हो, उसके लाने बेचने ख़रीदने का तरीक़ा सही है या गलत है, इसका इत्मीनान करते थे। फिर ये पूछते थे कि मेरे लिए हदिया लाए हो या बतौर सदक़ा लाए हो। सदक़ा है तो सुफ़ा पे रखवा देते थे, गुरबा खा लेते, हदिया होता तो आप भी इस्तेमाल फरमाते थे, दूसरों को भी खिलाते, खुद भी करते। लेकिन पूछते थे किस नीयत से लाए हो और कहाँ से लाए हो। हज़रत अबू बकर का भी मामूल था, कोई भी आदमी कोई चीज़ ला के देता, कहाँ से लाए हो, किस नीयत से लाए, पूछ कर लेते थे। क्योंकि कभी जहालत और नादानी से सामने वाले ने नाजायज़ तरीक़े से उसको हासिल किया हो, अब फिर हम उसके इस्तेमाल करने के, खाने के मुजरिम बन जाएं। हम नहीं कह सकते हमको क्या मालूम, हमको नहीं मालूम था। भाई जब किसी इलाके में ये रिवाज हो तो तहकीक कर लेना ज़रूरी है। हाँ नहीं, मुसलमान ऐसा करते ही नहीं तो खामुखा की बदगुमानी की ज़रूरत नहीं, लेकिन जहाँ मुसलमान ऐसा करते हैं वहाँ पर तहकीक करना भी ज़रूरी है। सिर्फ रवा रवी में, मुरव्वत में जा रहे हैं, खा रहे हैं, क्या खा रहे हैं हमें पता नहीं कि हम क्या खा रहे हैं, और खिलाने वाले को पता नहीं कि वो क्या खिला रहा है, क्योंकि हमने तौहीद और शिर्क के बारे में जाना नहीं। तौहीद की तकमील शिर्क से हिफाजत पर हो सकती है। शिर्क के होते हुए तौहीद कैसे कामिल हो सकती है? तौहीद कामिल नहीं हो सकती। इसलिए हमें यह भी जानना है कि शिर्क क्या है। ना जानने की वजह से बहुत से लोग खामखा भी हर किसी चीज़ को ये शिर्क है, ये शिर्क है, ये शिर्क है, तो शिर्क की गर्दान पड़ते रहते हैं। उन्हें भी नहीं मालूम है कि हकीकत शिर्क क्या है। और बहुत से लोग मुबतला हैं, अरे इससे नहीं चलता, अरे ऐसा तो करते ही हैं लोग, अरे ऐसा तो हम बड़ों से देखते हुए आ रहे हैं, तो वो शिर्क में नादानी से मुबतला हैं। उनको भी नहीं मालूम कि शिर्क की हकीकत क्या है। इस किस्म की बहुत सी चीज़ें
مسلمانوں کے اندر رائج ہیں، بعض علاقوں میں کم، بعض علاقوں میں زیادہ، بعض گھرانوں میں اللہ کا فضل ہے بالکل ان لوگوں کو ایسی باتیں پتہ بھی نہیں، یہ معلوم بھی نہیں، لیکن فیملی میں، خاندان میں، محلے میں، ہمارے تعلق والوں میں ایسے بھی لوگ ہیں، تو ہمیں اپنی توحید کی حفاظت بھی تو کرنی ضروری ہے۔ تو دو وجہوں سے جاننا چاہیے کہ کہیں ہم شرک میں مبتلا نہ ہو جائیں، اور دوسرے اس لیے کہ اگر کوئی مبتلا ہے تو اس کو سمجھا کے روک سکیں، بچا سکیں۔ تو بیچارہ اپنے کو مسلمان اور موحد سمجھ رہا لیکن مبتلا ہے، ہمیں علم ہوگا تو ہم خود کو تو بچائیں گے ہی، دوسرے تک بھی بات پہنچا سکیں گے۔ اس لیے ہر چیز سے پہلے علم ہے، مومن بننے سے پہلے بھی ایمان کا علم ہے، موحد بننے سے پہلے توحید کا علم ہے، شرک سے بچنا چاہتے ہیں تو شرک کا علم ہے۔ علم سے پہلے کوئی چیز نہیں ہوتی، سب سے پہلے علم ہوتا ہے۔ لیکن آج ہم لوگوں کو علم سے الرجی ہے، اس وجہ سے معلومات کچھ بھی سیکھنا نہیں چاہتے، جاننا ہی نہیں چاہتے۔ حد یہ ہو گئی کہ اب ایمان کو بھی سمجھنا نہیں چاہتے کہ بھائی ایمان ہے کیا قرآن حدیث کی روشنی۔ ایک طرف ایمان، ایک طرف کفر، ایک طرف توحید، ایک طرف شرک، ایک طرف اخلاص، ایک طرف نفاق۔ تو یہ کیا ہے، یہ کیا ہے، یہ کیا ہے، یہ کیا ہے، نہیں جانیں گے تو ہم بچیں گے کیسے؟ ہمارا ایمان کیسے کامل ہوگا؟ ہماری توحید کیسے کامل ہوگی؟ ہمارا اخلاص کیسے کامل ہوگا؟ کبھی ہم نادانی سے نفاق میں مبتلا ہوں گے اور سمجھ رہے ہوں گے کہ ہم مخلص ہیں، کبھی ہم نادانی سے شرک میں مبتلا ہوں گے اور سمجھ رہے ہوں گے کہ ہم موحد ہیں، کبھی ہم نادانی سے کفر میں مبتلا ہوں گے اور سمجھ رہے ہوں گے کہ ہم مومن ہیں۔ علم ہوگا تو ہی نہ ہم فرق کریں گے کہ یہ سرحد ہے، ادھر تک رہنا ہے، ادھر نہیں جانا ہے۔ علم ہوگا تب کریں گے نا، پر علم حاصل کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، بس نقلن بعد نقلن، یعنی ایک دوسرے کو دیکھتے ہوئے ہم مسلمان ہیں۔ بچوں نے ماں باپ کو سنا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، اس لیے وہ مانتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں۔ بس یہ پتہ ہے کہ اللہ ایک ہے، یہ پتہ ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ اب بہت سے گھروں میں تو یہ بھی نہیں پتہ ہے، آج کے دور میں کتنے ہی نوجوان نوجوانی کو پہنچ گئے ہمارا نبی کون ہے اور نبی کہتے کس کو ہیں، کچھ نہیں پتہ ہے۔ جوان ہو گئے ہیں، تعلیم خوب حاصل کر رہے ہیں، ذہین ہیں، ہوشیار ہیں، زیرک ہیں، کمپنیوں میں کام کر رہے ہیں اور اچھی کمائیاں کر رہے ہیں، ابھی اپنا عقیدہ نہیں معلوم، اپنا دین نہیں معلوم، ایمان نہیں معلوم۔ اس لیے میرے دوستو، بڑوں کی ذمہ داری ہے کہ چھوٹوں کی ایمانی تربیت کریں، اور خود نوجوانوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے ایمان کی حقیقت کا علم حاصل کریں۔ اس کے لیے کوئی پہاڑ کھودنا نہیں پڑے گا، اس کے لیے اپنی پوری زندگی لگانی نہیں پڑے گی۔ کل میں وہاں گلبرگہ میں خواتین میں بات کر رہا تھا، تو میں نے ان سے کہا کہ انشاءاللہ پوری ذمہ داری سے میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ آپ روزانہ آدھا گھنٹہ دو تو چھ مہینے میں، اور اگر ہفتے میں ایک گھنٹہ دو تو انشاءاللہ سال ڈیڑھ سال میں آپ کو دین کے بنیادی علم حاصل ہو جائے گا، اس سے زیادہ آپ کا کچھ جانے والا نہیں۔ لیکن پھر بھی کوئی تیار ہے، پھر بھی کوئی تیار نہیں۔ کئی جگہوں پہ جاتے ہیں، علماء سے بار بار کہتے ہیں کہ بھائی بالغین کا مکتب قائم کرو، نوجوان بچے ان کو اپنا دین معلوم ہو جائے کہ اپنا دین کیا ہے۔ عمل کی کوتاہی قابل عفو درگزر ہے، لیکن ایمان کی کوتاہی معاف نہیں ہوتی، عقیدے کی خرابی معاف نہیں ہوتی۔
इसलिए सीखने का मौका दो। तो हर जगह ये सुनने को मिलता है कि साहब कायम तो करे थे, शुरू में दो चार पांच नौजवान आए, फिर आहिस्ता आहिस्ता वो भी ख़त्म हो गए, फिर बंदी हो गया। तो भाई कितने दिन के लिए बुलाया जा रहा है? अपने पेट के खातिर 15-15 बरस तक पढ़ रहे हैं, अपनी आखिरत के खातिर 1 साल तक रोजाना, रोजाना न सही हफ्तावारी थोड़ा सा वक्त देकर अपना दीन समझना, अपनी आखिरत बचा लेना, अपनी कब्र की महरूमी से अपने को बचा लेना, हिसाब के दिन की जिल्लत से अपने को बचाना, अपने नबी के नाराज होने से, अपने खुदा के खफा होने से अपनी हिफाजत कर लेना। इतना टाइम नहीं दे सकते मुसलमान, और इतना भी नहीं दे सकते तो अल्लाह को क्या पड़ी है कि आपको आपके मुस्तकबिल में खतरात से बचाए। उसकी मोहब्बत तो थी, उसने नबियों को भेजा, उसकी मोहब्बत थी कि उसने किताबें उतारी, उसकी मोहब्बत थी कि हर दौर में अपने दीन के आलिम मौजूद रखे, हर इलाके में मौजूद रखे। वो उसने तो सब करके दे दिया है, लेकिन कोई पकी पकाई खिचड़ी भी खाना नहीं चाहता। तो अब इतनी सारी मोहब्बत करने वाले को क्या दिलचस्पी है कि मुंह खोल के ज़बरदस्ती ठोंसे उसके अंदर, उसको क्या दिलचस्पी। और खुदा तो बेनियाज है, आपकी बंदगी से शान बढ़ने वाली नहीं। और अगर खुदा ना खास्ता जहन्नमी ज्यादा हो जाए तो उसकी जहन्नम छोटी पड़ने वाली नहीं। जन्नती बन जाएं सारे लोग तो उसकी जन्नत में कोई कमी होने वाली नहीं, तंगी होने वाली नहीं। तो उसे क्या पड़ी है हमारी, जब हम ही को खुदा नहीं चाहिए तो खुदा को बंदा क्यों चाहिए। सोचने की बात है, बिल्कुल दिलचस्पी मुसलमानों को अपना दीन सीखने से बाकी, अपने दीन के बारे में वाकिफियत नहीं, माँ बाप को भी एहसास नहीं, पढ़ा रहे कॉन्वेंट से बच्चे के पीछे पड़े हुए हैं, बच्ची के पीछे पड़े हुए। अच्छा पढ़ाना है, अच्छा पढ़ाना है, अच्छा पढ़ा पढ़ाओ भाई, कौन मना करता है। लेकिन क्या इतना अच्छा पढ़ाओगे कि एक दिन वो मुल्हिद हो जाए, जिंदीक हो जाए, खुदा का इनकार कर बैठे और नबी की शान में गुस्ताखी करने लगे। कुरान की सच्ची किताब होने में शुबा पैदा हो जाए, ऐसा पढ़ा के भी क्या करना है भाई। तो पढ़ाने से कौन मना कर रहा है, बेईमान और बेदीन होने के रास्ते खुलने से मना कर रहे। ये रास्ते मत खोलो, किसकी औलाद, अपनी ही औलाद कहां जाएगी, सोचो गौर करो। इसलिए अकायद पर मेहनत करने की जरूरत है, और अकायद पर मेहनत करने के लिए खुद माँ बाप को सीखने की जरूरत है। आप नहीं सीखेंगे तो बच्चों को क्या सिखाएंगे, आपको मालूम होगा तो आप बच्चों को बताएंगे, आप टाइम नहीं देंगे तो बच्चे कैसे सीखेंगे। आप एक वक्त मुकर्रर करेंगे, मैं अपने बच्चों को लेके बैठूंगा घर में, ये टाइम मेरे टाइम टेबल में ये भी एक काम है, मैं अपने बच्चों के साथ बैठूंगा जब बच्चों के खेल का, खुशी का, निशात का वक्त हो। ऐसा नहीं कि बच्चों के थक थका के सोने का वक्त हो, हम पकड़ के लेके डंडा उनको मुसल्लत होके बैठे, क्या सीखेंगे। जो वक्त बच्चों की दिलचस्पी का हो, इस वक्त में उन्हें आधा घंटा दीजिए, 15 मिनट रोजाना अपने बच्चों को दीजिए, उनकी आखिरत बनाने के वास्ते, उनके ईमान को दुरुस्त करने के वास्ते, उनको तौहीद और शिर्क, ईमान और कुफ्र, इखलास और निफाक क्या फ़र्क है समझाने के वास्ते, छोटी छोटी मिसालों से, आसान तरीक़ों से अपने बच्चों को ये अकीदे दिमाग में उतार देना, घुट्टी में उतार देना, ये माँ बाप का फ़र्ज़ है। लेकिन हम ईमानी तरबियत की कोई फिक्र नहीं कर रहे। 7 किस्म की माहिरी ने, अत्फाल ने कहा है कि 7 तरह से बच्चों की तरबियत की जाती है, 7 तरीक़े। उनमें तरबियत जिस्मानी, तरबियत ईमानी, तरबियत अखलाकी, तरबियत जिनसी,
तरबियत समाजी, सात तरीके से अपने बच्चे को डेवलप करना है, उसकी इंसानी पर्सनालिटी डेवलप करना है कि इंसान बन जाए। जब आप इन सात पहलुओं से औलाद की तरबियत करेंगे तो वह सबसे पहले इंसान बनेगा और फिर मुसलमान बनेगा। ये सब चीज़ों से, उसमें एक नंबर पर पहला मुसलमानों के वास्ते पहली चीज़ ईमानी तरबियत है। और हर धर्म दीन में कहा जाता है कि अकीदे की तरबियत, आस्था की तरबियत वो माँ बाप की जिम्मेदारी है। हर धर्म हमारे पास है तो यही बात, लेकिन करते कितने माँ बाप हैं? माँ बाप कितने हैं जिन्हों अपने बच्चों की ईमानी तरबियत करते हैं? ईमानी तरबियत भी हमारी जिम्मेदारी है। और ईमानी तरबियत क्या है? तो इमाम इब्ने तैमिया रहिमहुल्लाह फरमाते हैं, तीन अकीदे बुनियादी तौर पर हर माँ बाप अपने बच्चों के अंदर इस तरह बिठा दें कि बस वो सच्चे मुसलमान बन जाए। तौहीद का अकीदा, नबुव्वत और रिसालत का अकीदा और आखिरत का अकीदा। मर के हम ख़त्म नहीं हो जाते, मर के अल्लाह के सामने हाजिर होते हैं। एक दिन अल्लाह सबको उठाएगा, वलबास बादल मौत وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور। قیامت एक दिन है जो आने वाला है जिसमें कोई शक नहीं है। وأن الله يبعث من في القبور, और ये कि अल्लाह ताला जितने लोग ज़मीन में हैं सब को दोबारा पैदा करेगा, सब को दोबारा पैदा करेगा। ये अकीदे हमारे बुनियादी अकायद में दाखिल हैं, आखिरत के अकीदे से ताल्लुक़ रखते हैं। इसकी तफसील अगर हम बच्चों को बताएंगे तो उनके दिल में हमेशा अल्लाह के होने का यकीन होगा। चूँकि अल्लाह को हिसाब देना है, उसके सामने जाना है, तो वो जो चीज़ अच्छी नहीं है कभी नहीं करेंगे, और जो बुरी चीज़ें हैं उससे अपने को बचाएंगे, और जो अच्छी चीज़ें हैं उसे छोड़ेंगे नहीं। ये उनका मिजाज बनेगा क्योंकि अल्लाह के सामने खड़े होना है। उलमा ने लिखा है, जहां नेक जिंदगी है खौफ खुदा की वजह से है, और जहां खौफ खुदा नहीं है वहां नेकी का कोई सवाल नहीं है। हर किस्म की बदअखलाकी, हर किस्म की गिरावटें, हर किस्म की खबासतें पैदा हो रही हैं, मुसलमानों के घरों में भी पैदा हो रही। इस वजह से हमें तरबियत, सबसे पहली तरबियत जो एक मोमिन को अपनी औलाद की करना है वो ईमानी तरबियत है। उसके जहन में बिठाओ कि अल्लाह एक है, उसके जहन में बिठाओ कि सैयदना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे रसूल हैं, और रसूल होने का मतलब हमारे लिए ज़िंदगी गुजारने का मॉडल हैं, हमारे लिए ज़िंदगी गुजारने का उसवा हसना है। एक ऐसी अमली ज़िंदगी, प्रैक्टिकल लाइफ उन्होंने दी है हमें। अल्लाह फरमा रहा है कि मेरा हर बंदा इनके जैसा बने, तो हमें उनसे ही सब कुछ लेना है और उनके ही जैसा बनना है। रसूल होने का क्या मतलब है? हम ये कह दें हाँ वो हमारे रसूल हैं तो बात ख़त्म हो जाएगी। रसूल होने का क्या मतलब है? रसूल होने का मतलब ये है, अल्लाह अपने बंदों के लिए जिस लाइफ को पसंद करता है उसका एक अमली नमूना अपने एक बंदे को तैयार करके हमारे सामने रख दिया है। उसी को देखना है, उसी के जैसा बनना है, इसको रसूल मानना कहते हैं। और यूं रसूल हैं तो कितने गैर मुस्लिम भी कहते हैं कि मुसलमानों के रसूल हैं। रसूल हैं का क्या मतलब है भाई? रसूल हैं का मतलब यह है कि हर मानने वाले को उन जैसा बनना है, उन जैसी जिंदगी गुजारना है। ये होता है रसूल होने का मतलब। यह समझाना बच्चों को नबुव्वत क्या चीज़ है, रिसालत क्या चीज़ है। इसी के साथ ये समझाना उन बच्चों को कि आखिरत की हकीकत क्या है, आखिरत बोलते किसको है, उसके बाद क्या होगा, इसकी तफसील कुरान में मौजूद है।
اس کی تفصیل حدیثوں میں موجود ہے، وہی معتبر تفصیلات بتا بتا کر بچپن سے تین عقیدوں پر ان کی پرورش کرنا ہے، عقیدہ توحید، عقیدہ نبوت و رسالت اور عقیدہ آخرت پر ان کی پرورش کرنا ہے، اور اس تربیت کے واسطے اور اس پر بچوں کو کھڑا کرنے کے واسطے ہم کو اللہ کی معرفت کرانی ہوگی کہ اللہ کون ہے، معرفت رب، دوسرے حب رسول پیدا کرنا ہوگا، کیونکہ جب ہم ایک ہستی اور ایک شخصیت کی محبت اپنے دل میں نہیں محسوس کریں گے تو ان کی اتباع کا شوق بھی نہیں پیدا ہوگا، محبت پیدا ہوگی تو محبت خود سکھا دیتی ہے آداب محبت، آج لوگ سڑنے گلنے والی لاشوں سے جب محبت ہو جا رہی ہے تو مرد ہوں یا عورتیں اس کو راضی و خوش کرنے کے لیے ان کو کسی جگہ پڑھایا نہیں گیا ہے، کوئی کتاب لکھی نہیں گئی ہے، ان کا من ان کو سکھاتا ہے کہ اپنے محبوب کو کیسے خوش کریں، کیا کیا جتن کرتے ہیں، کیسی کیسی قربانیاں، حتیٰ کہ کتنی بدنامیاں گوارا کر لیتے ہیں ایک کو خوش کرنے کے واسطے، اور وہ خوش ہو جائے تو بھی کچھ ملنے والا نہیں، اور اللہ کو اور اس کے نبی کو خوش کرنے کے واسطے بس زبانی جمع خرچ سے زیادہ کچھ سی چیز کے لیے ہم تیار نہیں، اس لیے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اس کے اوپر اپنے بچوں کی تربیت کریں اور اپنے بچوں کو اسی طریقے سے پرورش کریں، پروان چڑھائیں۔ تیسری چیز عظمت قرآن ہے، قرآن کی عظمت ان کے دلوں میں بٹھائیے کہ یہ سچی کتاب ہے، یہی کتاب رہنما ہے، یہی کتاب ہدایت کی نجات کی ضمانت ہے، اس کتاب میں جو ہے وہ سچ ہے، اس کتاب کا کوئی حرف شک شبے کی گنجائش نہیں رکھتا، ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ وہ کتاب ہے جس میں شک کا کوئی دخل ہی نہیں، شک کی کوئی گنجائش ہی نہیں ہے، الکتاب لم یجعل له عوجا قیما، ایسی کتاب جس میں ٹیڑھی بات ہے ہی نہیں، ہر بات سیدھی ہے، ہر بات درست ہے جس کے اندر بیان کی، ایسی کتاب جو اللہ کی مضبوط رسی ہے، ایسی کتاب جو قوموں کو عزت دلاتی ہے، اور ایسی کتاب جس کو چھوڑ کر قومیں ذلیل و رسوا ہوتی ہیں۔ اس قرآن کے بارے میں اپنی اولاد کو بتانا، اس قرآن کی عظمت سکھانا، اس کی سچائی کے بارے میں یقین دلانا، اور اس قرآن مجید کے اندر جو اللہ نے اپنی معرفت اور اپنی محبت کی تاریخ رکھ دی ہے اس کو پہلے خود جاننا، پھر اپنے بچوں کو دی، ایک ایک واقعہ قرآن کا خدا سے قریب کرتا ہے اور اس کی بغاوت سے آدمی کو نفرت دلاتا ہے، ایک ایک قرآن مجید کی مثال جو اللہ نے اپنی معرفت کے واسطے دی ہے ایمان اور یقین کو مضبوط کرنے والی، مثل الذين اتخذوا من دون الله اولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وان اوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون، کاش کہ میرے بندے سمجھتے، جو لوگ خدا کو چھوڑ کر کسی اور کو الہ بنا رہے ہیں، ولی بنا رہے ہیں، مددگار بنا رہے ہیں، امیدیں وابستہ کیے ہوئے ہیں، پکار رہے ہیں، دعائیں مانگ رہے ہیں، خدا کو چھوڑ کر جس سے بھی، ان کی مثال مکڑی کی مثال ہے کہ سب گھر بناتے ہیں مکڑی بھی گھر بناتی ہے، لیکن اِنَّ اَوْهَنَ الْبُيُوتِ لَبَيْتُ الْعَنْكَبُوتِ، گھروں میں سب سے کمزور گھر جو ہے وہ مکڑی کا گھر ہے، سب سے کمزور گھر، یہ جتنے خیالات ہیں، یہ جتنی بدعقیدگیاں ہیں، یہ جتنا غیر اللہ سے امیدیں ہیں، یہ سب مکڑی کا جالہ بننا ہے اور جالے سے زیادہ اس کی کوئی حقیقت۔ اللہ نے کہا میں مثال دیتا ہوں، ہر چیز کی قرآن میں مثال دی جاتی ہے، یہ مثالیں ہم اپنے بچوں کو نہیں سمجھا، ان مثالوں کو بچوں کے سامنے رکھتے
तो बच्चों को खुदा ताला के अलावा किसी से कुछ न होने का यकीन पैदा होता, अल्लाह की ज़ात आली से होता है, उनके इरादे के बग़ैर कुछ नहीं हो सकता, इनका अपनी जगह से हट नहीं सकता, हर चीज़ से अल्लाह ताला वाकिफ़ है। मा तस्कुतु मिन वरक़तिन इल्ला यालमुहा वला हब्बतिन फ़ी ज़ुलुमातिल अर्ज़ि वला रतबिन वला याबिसिन इल्ला फ़ी किताबिन मुबीन, न सिर्फ वो जानता है बल्कि किताब में लिख के भी रखा हुआ है, सब लिखा हुआ है अल्लाह ताला के पास, हर चीज़ जानता है। ये कुरान की आयतें ईमान बनाने वाली हैं, यकीन को बढ़ाने वाली हैं, अल्लाह से नज़दीकी पैदा करने वाली हैं। लेकिन जो कौम अपनी हिदायत के लिए नाजिल की गई किताब को भूल गई हो, न पढ़ना जानती हो, न पढ़ती हो, न समझती हो, उस कौम की हिफाजत कैसे होगी और वो कौम हवादिस और जलाजिल से बच कैसे सकेगी। इस वजह से पहले हम सीखें अपने उलमा से, फिर अपने बच्चों को, अपने घर वालों को सिखाते रहें, बताते रहें। बस मुजाकरा मुजाकरा है, इतना बोलना इतना बोलना इतना बोलना कि यकीन बन जाए। आज दुनिया क्या कर रही है, झूठ इतना बोल रही है कि खुद मुसलमानों की बड़ी तादाद हुकूमत की फैलाई हुई झूठों को सच समझने लगी। बोलते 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 बोलते, इसलिए कहा गया कि झूठ को अगर सच बनाना है तो प्रोपेगेंडा का सहारा लो। ये प्रोपेगेंडा हम भी तो करें। प्रोपेगेंडा क्या है? शोर हंगामा करना है, बोलते जाना है, बोलते जाना है, बोलते जाना है। अगर हम तौहीद को बोलते रहेंगे अपने घरों में, अगर हम आखिरत का जिक्र करते ही रहेंगे, अगर हम अपने नबी की बातें बोलते ही रहेंगे, तो इतना बोलो कि ये सच्चाई हमारे दिल में सच की हैसियत से बैठ जाए। जबकि हमारे बच्चे हुक्मरानों के और मीडिया के झूठ को सच समझने लगे, हम सच को सच्चा साबित नहीं कर सके, सच्चाई को सच्चाई हम नहीं बना सके, और झूठ को, मकर को, दजल को और धोखे को और फरेब को मीडिया सच्चाई बनाकर हमारी औलाद के दिमागों में बिठा रहे, हमारी औरतों के दिमागों में बिठा रहे। इसलिए दोस्तों, अल्लाह से डरो, अकीदे की फ़िक्र करो, अपना ईमान सीखो और उलमा से सीखो। इसलिए कि दीन, किताब व सुन्नत उन्होंने बरसहा बरस पढ़ पढ़ा कर अपने पास महफूज रखा हुआ है। किताब व सुन्नत उलमा के पास है, उलमा से दीन को समझो और ख़ुद समझ कर फिर अपने बच्चों को समझाओ, अपने घर वालों को समझाओ। और हम ही न जाने तो एक मसल मशहूर है कि भाई सोया हुआ सोए हुए को कैसे जगा सकता है, हम ही को नहीं मालूम हम दूसरों को क्या रोशनी दें। इसलिए खुद सीखना, और हर शख्स सीखे, हर बाप सीखे, बाप जो बनने वाला है वो भी सीखे। इसलिए कि आज नहीं है कल अल्लाह औलाद दे देगा। पहले से जानूं अपना अकीदा, अपना दीन, अपना ईमान, अपना यकीन। जब भी बच्चा हमारे घर में आँख खोलेगा तो तौहीद वालों के घर में आँख खोलेगा, शिर्क से नफरत पैदा हो जाएगी। ईमान घर, ईमान वाले घराने में आँख खोलेगा, कुफ्र से नफरत हो जाएगी। आखिरत वाले घराने में आँख खोलेगा, अल्लाह का यकीन उसको पैदा होगा और उसे अखलाकी और किरदार के एतबार से आज़ादी से बचेगा। ये सब नहीं होगा तो फिर जो भी होगा, करोड़ों होंगे, अरबों खरबों होंगे, जायदाद होंगे, जागीर होगी, फार्म हाउस होगा, बागात होंगे, खेतियां होंगी, खेलने कूदने को सीमोजर होगा, हीरे जवाहरात होंगे, क्या करेंगे? मरने के बाद तो कुछ भी साथ आने वाला नहीं। मरने के बाद ईमान साथ जाएगा, अमाल साथ जाएंगे, बस और कुछ भी नहीं जाने वाला। जो चीज़ नहीं जाने वाली है उस पर तो खुश हो रहे और उसके गम में खपे मरे जा रहे हैं, जो चीज़ अपने साथ जाने वाली है अल्लाह के सामने, उसके बारे में कोई फिक्र ही हमको लाहिक नहीं। अल्लाह अपने फजल व करम से हमें अपनी आखिरत का एहसास नसीब फरमाए, अपने अकीदों को जानने सीखने की तौफीक अता फरमाए, अपने घरों में इसका माहौल बनाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दुआ।